आज हम बनाएँगे साबूदाना व्रत में खाने वाली खिचड़ी। इसके लिए 1 कटोरी साबूदाना, 1 मीडियम साइज़ का टमाटर, 1 मीडियम साइज़ का कटा हुआ आलू, 1 हरी मिर्च और जीरा और सेंधा नमक और कच्ची मूँगफली। सबसे पहले हम कढ़ाई में कच्ची मूँगफली को भून लेंगे। उसके तब तक हम साबूदाना को धो के छनने के लिए रख देंगे। जब मूँगफली अच्छे से रोस्ट हो जाए उसको निकाल लेंगे। एक कढ़ाई में हम लोग घी डाल के गरम करेंगे। उसमें हम जीरा और आलू को फ्राई कर लेंगे। आलू जब फ्राई हो जाए उसमें हम डालेंगे साबूदाना और 1 लीटर पानी। उसको उबालने के लिए रख देंगे 5 मिनट। 5 मिनट बाद जब वो पक जाए उसमें हम ऐड करेंगे 1 मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर और भुनी हुई मूँगफली। जब उसको हम पका लेंगे अच्छे से 5 से 4 मिनट और जब वो अच्छे से पक जाएगी उसमें हम डालेंगे हरा धनिया गार्निश के लिए, जिससे इसका स्वाद बढ़ जाए। ये व्रत में खाने वाली टेस्टी खिचड़ी तैयार है। गरमा-गरम आप भी खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। थैंक यू।